हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने वाले हैं काली मिर्च और लहसुन का रसम। तो सबसे पहले पतीले में तेल डाल लें, करी पत्ता, राई और ज़ीरे को डालकर थोड़ा सा चटकने दें। फिर सूखी लाल मिर्च डाल लें, उसको भी अच्छे से तल लें। फिर एक प्याज को ले लें, उसको छोटे छोटे पीसेस में काट कर उसको भी तेल में फ्राई कर लें। तो हल्का सा फ्राई कर लें, ज़्यादा नहीं। फिर काली मिर्च और लहसुन को इस तरह से कूटकर पेस्ट बना लें। फिर एक बड़ा टमाटर काटकर छोटे छोटे पीसेस में वो भी इसमें डालकर मिक्स कर लें। फिर स्वाद अनुसार नमक भी डाल लें। फिर थोड़ी देर प्लेट ढककर टमाटर को गलने दें। फिर टमाटर गलने के बाद लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, इसको भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। फिर जो हमने काली मिर्च और लहसुन का पेस्ट जो बनाया हुआ है, उस पेस्ट को भी डालकर अच्छे से तल लें। सर्दियों में बहुत अच्छा होता है, जैसे खांसी हो, सर्दी हो, बच्चों को या बड़ों को, किसी को भी ये रसम बनाकर खिला सकते हैं। बहुत फ़ायदा होगा इससे सर्दी में। ये देखिए, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर भी डाला है मैंने। फिर इमली को आधा घंटे पहले पानी में भिगो कर रखा था। फिर अच्छे से हाथ धोकर इसको अच्छे से मैश करके इसका पल्प जो है पानी निकाल कर इसे भी शामिल कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से जितना आप खटास खाना चाहते हैं उस हिसाब से आप पानी डालकर उसको अच्छे से निचोड़ कर उसका पानी निकाल कर डाल लें। फिर जितना आपको पतला रखना है उस हिसाब से आप इसमें पानी शामिल कर लें। फिर इस स्टेज पर आप चख कर देख लें कि पानी नमक या खट्टा दोनों बराबर है या नहीं। अगर नमक कम है तो डाल लें, या खट्टा ज़्यादा होगा तो और थोड़ा पानी डालकर इसमें पका लें। ये देखिए, इस तरह से पकने दें। पकने के बाद हमें इस पर हरा धनिया डाल लेंगे। फिर गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए, गरमा गरम झटपट सा बनने वाला काली मिर्च और लहसुन का रसम। ये जो रसम जो है सर्दियों में जैसे गले में खराश, कफ या सर्दी ज़ुकाम जो हो रहा है, इसके लिए बहुत अच्छा, बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो आप भी ये रेसिपी बनाकर ज़रूर बताइएगा और कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि कैसा बना है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।